Stop. Gathered together, and hopefully everybody will stay safe and reach home safe, inshallah. Yes, welcome all of you. Thank you for being here today. I'm Lucky Nadiadwala Morani, as you know, and this banner of Lucky Nadiadwala Morani Productions is very, very proud today and blessed to introduce the film Sayoni, starring Tanmay Singh in the lead and Rahul Roy in one of the pivotal characters. आप prefer करेंगे कि मैं English में बोलूँ या हिंदी में? दोनों ही comfortable हैं। दोनों mix, दोनों mix बोलिए। अच्छा दोनों में ही बोलेंगे। कभी English में कभी हिंदी में। Okay तो परंपरा के साथ जो हम I was born in the family of production, movie production, namely the Nadiadwalas. हमारे दादा जी जो थे अब्दुल करीम नडियाडवाला, he has made many, many, many golden jubilee hits, Taj Mahal and all the films from all that you know that era coming down till today. My father Ibrahim Nadiadwala, who made Rahul Chakkar and Yarana and Parvanisha Nadalat and all these films. ऑल्सो आग ले लग जा, ये जितनी फिल्म्स हैं ये सारी गोल्डन जुबली हिट्स रही हैं। इनके जो गाने हैं वो आज तक रीमिक्स होकर पार्टियों में बजते हैं और नई फिल्म्स में लिए जाते हैं इन अ न्यू पैकेज, जैसे कि आग ले लग जा का सॉन्ग है वादा करो नहीं छोड़ोगी तुम मेरा साथ, रामपुर का लक्ष्मण वजा फिल्म उसके भी गाने हैं गुन गुम है किसी के प्यार में, that is also remixed and used again. Yarana, of course, Tere Jaisa Yaar Kahan is the song from our film. और बहुत सारे गाने हमारी फिल्मों के जो अब तक use हो रहे हैं films में. तो I think I'm really blessed and honored कि I come from a family of filmmaking that has enjoyed a glorious innings in Bollywood. And of course, I got married into the Morani family. To Mohammed Morani and they are kings of entertainment. हमने we started the trend of star shows all over the world. जो जितने भी आप शाहरुख खान सलमान खान एंड बच्चन सर के शोज जो स्टार्ट हुए थे ऑल ओवर द वर्ल्ड वो हमसे ही हुए थे अंडर द सिनेयुग बैनर. सो ऑफकोर्स ये दोनों फैमिली की कॉमन लिंक मैं हूँ. Since I'm part of both the families and it gives me great pleasure to bring to you this film Sayoni in keeping with the times of Nadiadwala jo hamare songs the wo reprise hokar recreate hokar aaj bhi use ho rahe hain to humne Sayoni ko bhi ek brand new package mein lekar aaye hain aapke liye 90s ki jo hit hai Sayoni song उसको हम वापस लेकर आए हैं विद द सेम सॉन्ग इन अ न्यू पैकेजिंग एंड द फिल्म इज आल्सो टाइटल्ड सयोनी इन कीपिंग विद द हिट सॉन्ग सयोनी. तो आई एम वेरी हैप्पी टू अनाउंस के कल हमने लॉन्च किया एंड इन लेस देन 24 आवर्स वी ऑलरेडी रीच 3.5 मिलियन हिट्स ऑलरेडी ऑफ सयोनी.
So this is really, really heartening and encouraging. और इससे हौसला बढ़ता है, वो भी इस कोविड टाइम्स में, कोरोना टाइम्स में, कि ऐसा भी हो सकता है. हमने हिम्मत करके मूवी को डिसाइड किया है कि भाई हम आगे चलकर इसकी म्यूजिक रिलीज करेंगे और मूवी को भी रिलीज करेंगे. And we get the best platform for it. So we need all your good wishes. But before that, I want to introduce Mr. Nitin Gupta. He's the director of the film, the captain, and of course, Abhay and Rahul is also here. And you will see Rahul in a brand new avatar in this film. What you'll remember of Rahul in the 90s is the romantic hero that he was with Aashiqui, jo anthem ban gaye the sare gaane. वो सारे गाने एंथम थे बॉलीवुड में फॉर अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम. एंड यू विल बी वेरी सरप्राइज टू सी राहुल इन अ ब्रांड न्यू अवतार इन दिस फिल्म. एंड ऑफ कोर्स म्यूजिक जॉय अंजन फॉर सयोनी. ऑफ कोर्स द ओरिजिनल इज जुनून एंड वी कांट थैंक जुनून इनफ फॉर ब्रिंगिंग दिस सॉन्ग एंड मेकिंग इट सो ब्यूटिफुल दैट वी कैन रिक्रिएट इट एंड गिव इट आवर ओन टच एंड ब्रिंग इट बैक टू बॉलीवुड. So also Joy Anjan and who've also given a couple of other songs in the film. So main ye point zarur highlight karna chahungi ki this film may have a banner that is very known in the industry, and of course other than the banner and the singers, the playback singers are all top A-lister singers. And they are veterans, and they are currently the most saleable artists. But other than the banner and the singers, everybody in this film is fresh and new, including the cast and even the music directors. They're fresh, so it's a beautiful combination of very known singers with fresh talent in the music making scene. And of course, our new kid on the block, Mr. Tanmay Singh, who's playing the lead in the film Sayoni. He's worked really hard, and I must say myself that even the action, he didn't want to use a double. So all the action that you see in the movie is all done by Tanmay himself. He must have broken an arm and a leg, and I don't know what else during the making of the film, but that was his passion. And that was his drive, and I think it shows very clearly in the film. Other than that, yes, this film is, you know, we are very excited to bring this film. और हम ये movie चाहेंगे कि आप सराहें और देखें और give it your best shot. And thank you so much everybody for being here. And I would like now to open the showreel of Sayoni and the song. किया है रशिया में, दैट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी न्यू. इवन यूक्रेन, यूक्रेन, या यूक्रेन की कोई भी फिल्म नहीं आई. या नो फिल्म हैज गॉन टू यूक्रेन बिफोर. आई वुड आल्सो लाइक टू ऐड कि ये मूवी में अदर देन अरिजीत सिंह हु हैज सम सयोनी एंड ज्योति नूरन ऑफ कोर्स, वी हैव वेरी वेरी टैलेंटेड सिंगर्स लाइक जुबिन नौटियाल, वी हैव बी प्राक, वी हैव नूरन सिस्टर्स, वी हैव मीका सिंह, आवर वेरी ओन मीका सिंह द हिट मशीन, एंड अ न्यू ड्यूओ कपल अमान एंड अनंता. You will be seeing them soon. Just after we show you this song, Sayoni. Okay, we are ready. Action-packed musical thriller, please. Because it is just that. Action-packed and full of beautiful music. And it is a thriller. So now we leave the floor open for questions. First I'd like Rahul to say something, and then of course Tanmay and the rest. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि बहुत समय के बाद मुझे भी मौका मिल रहा है काम करने के लिए और ऐसा रोल करने के लिए.
एंड नितिन को मैं डंडे मारना चाहता हूँ कि बहुत ही ठंडे जगह वो लेकर के मेरे काम करवा रहा था और तन्मय भी उसी में शामिल था और इन लोगों ने ऐसे कसरत करके वर्कशॉप करवाया, एक्शन करवाया, ऐसे चीजें करके, बट आई एम सो हैप्पी कि मुझे लग रही थी कि एक बिल्कुल ही अलग टाइप की फिल्म बन रही है, 90s का फ्लेवर है, सब चीजें हैं, लेकिन आज के जमाने की जो टेक्निकल वे में हम लोग काम करते हैं या लोग देखना चाहते हैं, फैंटास्टिक। तन्मय ने बहुत मेहनत की है, आई विश हिम ऑल द वेरी बेस्ट डेब्यू और आप आगे भी बहुत अच्छा काम करने वाला है। नितिन द सेम थिंग आई एक्सपेक्ट फ्रॉम हिम एंड फैंटास्टिक एंड ऑब्वियसली मुरानी and Lucky Ji and all of them jo back kar rahe hain is film ko and they have got this project to start seeing the light of day. For me it's a blessing because aisi film ko aisa platform milna is very very important. So I wish all of them all the best and जो रोल होगा वो आपको जाकर के देखना पड़ेगा, अगर उनको सिर्फ बट आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड एंड आई एम वेरी हैप्पी कि कब कैसे रिलीज करके जब लोग देखेंगे और उनकी उत्सुकता बढ़ती रहेगी, दैट इज गोइंग टू बी समथिंग टू सी। आई विश द फिल्म सयोनी ऑल द वेरी बेस्ट and I look forward to start on ceremony too. Tanmay? Well, thank you everyone. आपको अच्छा लगा? बहुत ठीक है मतलब? डेब्यू के मुताबिक ठीक है? नहीं तो पहले तो मैं सबसे पहले थैंक यू करना चाहूँगा मैम का, जो अभी लाहौल सर ने कहा कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट को रोशनी दी है बैक करके, एंड देन सेकंड लाहौल सर तो ही। मुझे याद है हम जब शूट कर रहे थे फर्स्ट डे तो मैंने इनको शायद बताया भी था कि काम बचपन में स्कूल से आके VCR में आशिकी देखता रहता था। लाहौल सर के साथ काम करके जब फर्स्ट डे वो एक्सपीरियंस हुए, वो आशिकी घूम रही थी, चाहत की ज़रूरत है जैसे गिटार वाली, तभी जब हम सयोनी शुरू कर रहे थे मैंने बोला मुझे भी वो गिटार पकड़ना है कि वो कभी जाता नहीं है दिमाग से। नितिन क्या बोलूँ, टेक्निकली वेरी स्ट्रॉन्ग है, मतलब बस करते रहो, रुको मत। लाइक हमने आई गेस हमने वो बिना आई गेस वी शॉट लाइक अराउंड कभी कभार बॉम्ब के बीच भागना, अरे भागो, फट रहे हैं तो ठीक है, बट इन द प्रोडक्ट मैटर करता है, वो बहुत अच्छा है। अबे है, he edited also the film and जो पंजाब एंड इंडिया पोर्शन है, क्योंकि ये खुद पंजाब से है तो एक कोलैबोरेट हो गया कि ये ज़्यादा इंटरनेशनल मूवीज ही देखते हैं, वो हमारे देसी है हमारी तरह, तो एक कोलैबोरेशन में एक पूरा कॉम्बिनेशन मिक्सचर बन गया, एक हॉलीवुड बॉलीवुड का लाइक अ जॉलीवुड, तो बेस्ट टीम रही है। एंड देन मुस्कान है, मुस्कान डिड अ डेब्यू इन तेलुगु सिनेमा विद पुरी जगन्नाथ सर, तो उनका भी हिंदी डेब्यू पहला है। एंड देन योगराज सिंह जी के साथ काम किए, वो ब्रिलियंट, लाइक इज अ स्टार ऑन पंजाबी स्क्रीन, ही इज अ स्टार ऑन पंजाबी स्क्रीन, ही इज अ लेजेंड इन पंजाब सिनेमास एंड इवन ही इज द फादर ऑफ ग्रेट क्रिकेटर युवराज सिंह आल्सो। एंड प्लस जब उनका ऑरा एक अलग होता था, मतलब दर का दो मिनट तो मेरे से एक ही डायलॉग था आई गेस, तो मेरे से एक डायलॉग भी भूल गया, क्योंकि जैसे एक्शन हुआ वो उनका एक और ऐसा है कि नर्वसनेस करवा देता है अच्छे अच्छों को।
एंड देन उपासना सिंह जी मेरी मदर का रोल प्ले कर रही है. शी इज अ स्वीट हार्ट, बहुत केयर करती है, लाइक वो लिटरली मदर की तरह केयर करती थी सेट पे भी. सो या मतलब फर्स्ट डेब्यू फिल्म के मुताबिक आई हैव एक्सपीरियंस अ लॉट, आई हैव लर्न्ड अ लॉट. जब मेरा शूट नहीं होते थे तब मैं इनके पीछे ही लगा रहता था कि मैं सीख पाऊँ कि क्या प्रोडक्शन चल रहा है. जैसे डीओपी के साथ मैं इन्वॉल्व रहा तो सीखने को बहुत कुछ मिला. सो लाइक अ प्रॉपर फिल्म स्कूल कर लिया एक तरह से ये फिल्म करते करते मैंने, लाइक प्रैक्टिकल वाला फिल्म स्कूल. सो या थैंक यू. आप कुछ कहना चाहेंगे? मास्क होता ये शर्मीले हैं, ये सब कैमरा के पीछे लगा रहे हैं. हेलो एवरीवन, एज कैप्टन ऑफ द टीम आई हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल, सेट एन एग्जांपल. I would appreciate if everyone wears mask, not people in front of the camera, but behind the camera, like you always do. We shot with 300 people crew in Rajasthan last month, and everyone had masks. For that sake, I'll just keep the mask on, if you don't mind. Lucky. He is a good example. He likes to set a good example. हमारे हाथों में. When we started this film and when you saw the promo, aap log ne jab ye promo dekha, songs dekha, you will feel that the most difficult thing about the film, is film ka sabse mushkil kaam raha hoga action scenes. But this is not the truth. The most difficult part of this film was the casting. Because when we started, we were sure we wanted a new actor. We wanted to build someone new, not someone with an established image. But as per the script, we needed someone who was the Aamir Khan of Qayamat Se Qayamat Tak, that chocolate boy charm, as well as the action of Akshay Kumar's any movies. So in current day scenario, we needed a Kartik Aaryan meets Tiger Shroff, which is like, you can assume it's a very impossible task. So we had multiple rounds of auditions. People sent us videos of their clips and then we called them. We did live auditions, sabne action karke dikhaya, sabne romance karke dikhaya, and after a lot of hair pulling, bahut frustration, we finally locked on to one person. And the action, I can tell you, the action auditions were so difficult that the people who came for auditions, they asked us, are you guys crazy? Because the hero in this movie had to do all the stunts practically, no green screen, no body double. We were sure of that. We said, we are not going to give you. The only thing we might give you is cable and harness. So the hero in this movie had to hang upside down by handcuffed from the back. Ulta latak raha hai, haath hathkadi se bandhe hai, aur assassin ka gala noch ke usko khich raha hai, jaise aapne promo shot mein dekha, uske baad samasar karke usko niche land karna hai. Hero of the movie ko bare sleeve mein ट्रक के पीछे भागना है, रशिया के सब जीरो टेम्परेचर में जहाँ भालू भी सरवाइव नहीं करते हैं, हीरो को भागना था. हीरो को 3-4 मिनट तक सांस रोक के अंडर वाटर रशियन माफिया डॉन के साथ फाइटिंग करनी थी, चाकू भोगना था. हीरो को ट्रक के नीचे लटकना था हाईवे में, चलती ट्रक को, ठीक है ट्रक उतनी स्पीड से नहीं चल रही थी, लेकिन ट्रक के नीचे लटकना भी बहुत ज़्यादा मसल पावर यूज करता है. हीरो को लाइव एक्सप्लोजन चारों तरफ फूट रहे हैं दुबई के डेजर्ट में, उसके थ्रू भागना था. ये जो एक्सप्लोजन आप देख रहे हैं लाइव थे, दिस वी कैन डू इन ओनली इन फॉरेन कंट्रीज, इंडिया में वी आर नॉट अलाउड टू डू इट, बट वी शॉट एवरीथिंग लाइव, द बुलेट्स दैट यू सी आर रियल. ऐसा हीरो हम लोग को ढूंढना था, एंड आई एम प्राउड टू से दैट वी, आई कैन कॉल हिम, वी फाउंड आवर ओन टाइगर आर्यन, दैट इज तन्मय. सो आई थिंक दिस इज अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर पुलिंग इट ऑफ. And I can tell you, by the time जब हमने फिल्मिंग खत्म की, जब हमने स्टार्ट की थी शेड्यूल और जब खत्म की अराउंड 50 डेज लेटर, तन्मय कुड नॉट वॉक स्ट्रेट. तन्मय के नाखून निकल चुके थे, उसके लिगामेंट टॉर्न था, हजारों जगह ब्रूजेस थी, टेढ़ा मेढ़ा चल रहा था. लेकिन उससे एक फायदा हुआ हमें कि जो मेकअप आर्टिस्ट को उसके ब्रूजेस पेंट करने थे, उसका काम बच गया, उसकी फीस बच गई. तो पॉजिटिव साइड टू एवरी, यहां के लेजर करवाना पड़ा. लेट मी टेल यू वन इंसिडेंट, देयर वाज अ सीन, तन्मय स्टिल कंप्लेंस टू मी अबाउट इट, ही डिड ऑल द स्टंट्स दैट वी टोल्ड हिम, बट एक प्रिजन एस्केप सीन है रशिया के डीपेस्ट प्रिजन से,
all the cops and there's an assassin chasing him in the prison. He has to escape the prison. वहाँ से prison की height है around 50 feet और वहाँ पे by coincidence एक tank खड़ी थी. Tank was under the prison and उनकी height difference था 20 feet. और तब मैंने वो tank देखी और उसने कहा कि I want to jump from that wall to the tank 20 feet. I said no, you are not doing it because we have 10 days of shoot left. अगर तुम्हारा पैर को मोच आ गई कुछ हो गया यू कांट शूट. ही इंसिस्टेड आई वांट टू शूट आई पुट माय फुट ऑन यू कांट शूट एंड टिल टुडे ही कीप्स टेलिंग मी सी दैट शॉट वुड हैव लुक्ड सो वंडरफुल इन द पोस्टर. दैट्स द काइंड ऑफ सिंसियरिटी एंड डेडिकेशन दिस लैड हैज. ही इज गोइंग टू गो अ लॉन्ग लॉन्ग वे आई कैन टेल यू इंशाल्लाह. एंड आई कांट टेल यू अबाउट राहुल. डोंट टेल. डोंट टेल टू मच. I'm not even going to talk about Lucky. She was the support for the whole movie from the start till the end, and he was the support for the whole movie. But Rahul, what we did to him in the movie, we bleached his hair, we braided his hair, we made him do workouts, we made him do all kinds of action in sub-zero temperatures, made him shoot more than 24, 26 hours every day, and he willingly did it. And that was our first time, my first time working with him. And he cooperated so well that I don't think anyone else could have done the role better. And if you see his role of Arsan, he plays an Indian-Russian character who is the head of the police as well as involved with the mafia. It's a crazy character. You would just love it. Sunky character. Yeah. Okay, you never associate him with the 90s romantic Aashiqui hero that you saw earlier. Yeah. Yeah, there are some scenes that I wouldn't even mention, but you need to see that in the film. I let my partner talk. Let's thank you. कुछ नहीं कहेंगे आप अब. Thank you, बोल दो मेरे को. नहीं नहीं, उसकी जरूरत नहीं. Open for question answers. राहुल जी, सबसे पहले तो आप ही से शुरुआत करेंगे. बहुत-बहुत मुबारक आप सभी लोगों को. Your look, especially we're talking about your look. पहले से आपके बालों के लुक क्रेजी थे, यहाँ पर भी कुछ अलग ही स्टाइल था. हाउ वाज योर लुक डिसाइडेड एट आई हैड नो पार्ट ऑफ डिसीजन. आई हैड अ मैन डायरेक्टर हु डिसाइडेड. अच्छा सर, बाल अच्छे हैं, लंबे हैं, कहाँ पे मेरे को रशिया में बिठा करके मेरे बाल जो हैं पूरा ब्राउन कर दिया वहाँ पे, पता नहीं क्या क्या करके उन्होंने फिर ब्रेड करना शुरू कर दिया. एंड बट 30 साल के बाद कुछ तो चेंज होना चाहिए. बाल तो थे, अभी है भी, बट आई वांट टू चेंज समथिंग. सो कैरेक्टर, एक्चुअली कैरेक्टर जो इन्होंने लिखा था और इन्होंने कहा तो वो वैसे ही बालों में और वैसे ही तरीके से वो उसकी एटीट्यूड सब बना हो जाता है. सो आई एम हैप्पी विद द वर्क डन. बट वो निकलने से पहले, रशिया से निकलने से पहले वापस मैं बहुत ही खूबसूरत गाना आ जाता है
देन ओनली आई डू इट. बाकी जो काम लोग करते हैं मुझे क्या लेना देना उनसे वगैरह आई डोंट केयर. मैं उनके प्रोजेक्ट्स में मैं उतना ध्यान नहीं देता हूँ. मेरे को वो फिल्में मेरे को जो पसंद आती है करने के लिए जो मेरे सेंसिबिलिटी के हिसाब से मैं करना चाहता हूँ मैं वैसे काम करना चाहता हूँ. राहुल जी संजू संजू के साथ और श्रीदेवी की जो घुमरा था उसमें भी एक अलग ही किरदार था आपका साइलेंट था बिल्कुल. उसके बारे में कितना उस टाइम आप प्यार भरे मोहब्बत जितनी फिल्में कर रहे थे उस टाइम आपकी एक शुरुआत थी क्या कहना चाहेंगे इस बारे में. अभी ये रोल प्यार मुलाकात और वो सब वहाँ पे भी करना था यहाँ पे भी करना था कभी करना था. गुमराह की अगर बात करें गुमराह देखिए एक अलग कहानी थी जिसमें मेरा किरदार ऐसा था कि मेरे को श्रीराम को मेरे को पटाना था मेरे को बहुत कुछ करना था. मेरी जो विचारधारा वहाँ पे कुछ अलग थी. तो वो गुमराह फिल्म जो बनी थी उस टाइम पे आई थिंक मैं नेचुरली क्योंकि पहले मैं भी नर्वस होता था कि मैं मैम के साथ पहली बार काम कर रहा हूँ वगैरह. बट मुझे मैम वॉज एब्सोल्युटली फैंटास्टिक उनके साथ काम करने के लिए. एंड संजू जी तो खैर मेरे स्कूल में मेरे साथ मेरे सीनियर थे. बट सबसे चीज़ें जो कुछ भी मैंने नटखट चीज़ें सीखी हैं संजू जी से सीखी हैं बिकॉज रिलेशनशिप थोड़ा सा अलग है इट्स फैंटास्टिक. बट भट्ट साहब का काम था एंड भट्ट साहब वांटेड मी टू डू दैट फिल्म. तो मैंने पहली बार एक थोड़ा सा हटके एक जो दबाव भरा होता है लेकिन फिर भी अपनी विचारधारा से मैं कोशिश करता है गलत करने की क्योंकि उससे पहले मैंने बहुत तगड़ा रोल किया था जॉन में. तो वैसे टाइप का फिर इसमें थोड़ा सा डिफरेंट था. और बहुत सारे लोग आते हैं कि कुछ नेगेटिव रोल करिए कुछ करिए पर बहुत कम मुझे ऐसा लगता है मेरे लिए कोई ऐसा रोल मिलता है जिससे मेरे को लगे कि इतना बढ़िया रोल होगा या काम होगा वगैरह. क्योंकि वो ऐसे टाइप के रोल होते हैं जिसमें पूरी रात तक काम कर सकता है और मेरे को वैसा टाइप का रोल करना है मुझे. इस वाले में वो सबसे बड़ी रहते हैं जिस तरीके से पेश भी किया गया था जो कुछ भी था इट वॉज सो मच मोर डिफरेंट. लेकिन मेरे को लगता है कि लोगों को बहुत पसंद आएगी. The answer to that would be that I saw a promise in Tanmay. Basically, when a film is being made, you have to have faith in the director and of course, very, very important is who he is casting. So here we knew that it is a fresh package. It was fresh faces being launched, like Tanmay and Mustan. And here what attracted me was that the music was very good. And also because I come from a family that has given such hit music and before, and we were always associated a lot of importance with music whenever we've done our films. तो उसके कारण हमें लगा कि along with the new cast, अगर जब music इतनी strong है, and we have a passionate director like Nitin, and he wants to give you an action-packed thriller along with the best music, recreating Sayoni and all the other songs. आपने सिर्फ एक गाना सुना है, but as we move along, you will be seeing the other songs of the film. Each and every song is a hit. And all the singers, the playback singers are the top singers. And ये बात मुझे अच्छी लगी कि we are combining the hit singers with fresh talent in the music industry as in the music directors. तो ये एक बहुत fresh package था. तो I thought it was a plus point, you know, the music, Sayoni and bringing this action-packed thriller. हमारे घर में आर्टिस्ट रहते थे सुबह से लेकर शाम तक. आई वुड सी इवन ऑल द एक्टर्स इन माई फादर्स हाउस एज ग्रोइंग अप चिल्ड्रन. हम स्कूल जाते थे हम कॉलेज जाते थे तो
अक्षय कुमार बैठे होते थे हमारे घर में डैडी को मिलने के लिए और काफ़ी अदर एक्टर्स एंड ऋषि कपूर जी वॉज वेरी क्लोज टू माई फादर एंड नीतू सिंह बिकॉज दे वर कास्ट फॉर द फर्स्ट टाइम एज अ रोमांटिक जोड़ी बाय माई फादर इन रफू चक्कर विच वॉज अ ह्यूज हिट. तो ये सारे हमारी फैमिली ही हुआ करते थे एंड दे वर ऑलवेज अराउंड अस इन द हाउस. और धर्मेंद्र अंकल के लिए हमारे घर में पाया बनता था, उनके घर में पाया जाता था हमारे घर से क्योंकि पाया इज हिज फेवरेट डिश. तो हर एक का एक अलग ही वो होता था कि हमें ये खाना है, हमें कबाब खाना है. तो हमारा भटियारा दिन रात पकारा होता था फॉर द फिल्म इंडस्ट्री. तो ऐसे हम पले बड़े हैं एंड कभी सोचा ही नहीं एक्टिंग करने के लिए क्योंकि डैडी वॉज एक्चुअली अ बिल्डर. He was from real estate. He had building a business, a construction business, land owners, and they got into filmmaking by default. So he was a very professional, like he was a business-minded person. वो फिल्मी kind of person नहीं थे. वो sets पर जाते थे सुबह 6 बजे. He was the first one who would open the sheds and the shades for shooting before the light man and everything. A real Gujarati businessman. So he would be on the sets first. ऐसे नहीं कि प्रोड्यूसर बाद में आ रहा है. ही वुड बी द फर्स्ट वन. ही वुड टेक द अकाउंट्स एट द एंड ऑफ द डे. लाइट मैन, ये क्या हुआ, साउंड इक्विपमेंट, मशीन, बेबी डॉली, ये वो. तो बचपन से हम ये नाम सुनते आ रहे हैं. तो ही वुड सिट, ही वुड टेक द अकाउंट्स एंड ही वुड ट्रीट इट लाइक अ बिजनेस प्रोफेशन. तो ही नेवर एवर वॉन्टेड कि उनके बच्चे फिल्म इंडस्ट्री में आए. आई डोंट थिंक ही वुड वॉन्ट इट. हमने कभी हिम्मत ही नहीं की कि हम डैडी से कहें कि हमें एक्ट्रेस बनना है क्योंकि वी न्यू कि भाई डैडी तो बिजनेस मैन है. आई डोंट नो हाउ ही विल टेक इट. सो वी नेवर एवर थॉट ऑफ एक्टिंग. और बहुत जल्दी शादी हो गई. आई वॉज वेरी वेरी यंग एंड आई गॉट मैरिड इन कॉलेज इटसेल्फ टू माई कॉलेज स्वीट हार्ट, दैट इज मोहम्मद बोरानी. सो वी बोथ इन कॉलेज वी स्टार्टेड आवर करियर्स टुगेदर. मोहम्मद स्टार्टेड द एंटरटेनमेंट बिजनेस in 1990 and he was also fresh out of college and he was raring to do something different. His family made films like Raja Hindustani, Damini. Of course he was part of it because he did the action and he did all of that and he did the pyrotechnics for the film. He had his own fireworks factory and Morani fireworks, you must be knowing. So we were doing film effects and special effects for the film industry as well. तो हम लोग कॉलेज में हुआ करते थे एंड आई यूज टू गो फॉर दीज पायरोटेक्निक शोज विद मोहम्मद. सो ही यूज टू बी डूइंग ऑल दिस. तो ये जब शोज करते थे एंड देन एवरीबडी वुड नो दैट भाई आप शोज कर रहे हैं इतने बड़े तो एंड योर फैमिली इज ऑल्सो मेकिंग मूवीज एंड एवरीथिंग, सो वाई डोंट यू कम्बाइन दिस. सो मोहम्मद सेड येस, आई एम नॉट वेरी इंटरेस्टेड इन मेकिंग फिल्म्स. आई वॉन्ट टू डू एंटरटेनमेंट. आई वॉन्ट टू ब्रिंग पायरोटेक्निक्स, आई वॉन्ट टू ब्रिंग फायर वर्क्स, आई वॉन्ट टू ब्रिंग केटरिंग, आई वॉन्ट टू ब्रिंग फूड, light, sound on stage, as well as artists and be associated with the artists because bachpan se hi hamara bahut acha relationship tha with the artists. Like Sunny Deol grew up with Muhammad and Kareem and of course Sunny was a friend of Muhammad's elder brother Kareem. But these people were in our house all the time even after we got married. So Muhammad started entertainment and Cine Yug Entertainment and he took a diversion from Cine Yug Films. So we started the careers together and even when we started doing stage shows, Bachchan sir was one of the first stars that we took to London and America and Europe and all over. And Juhi Chawla was there, Aamir Khan was there, Shri Devi was there on that show, I remember. So we were very, very young and the choreographer said ki, you know, ye stage show ho raha hai and Bachchan sir ke liye hame ek young ladki chahiye who he can flirt with on stage. वो गाना गा रहे हैं, एक यंग लड़की आती है फ्रॉम द ऑडियंस एंड शी हैज टू कम ऑन स्टेज व्हेन बच्चन सर कॉल्स हर एंड शी हैज टू डांस विद बच्चन सर एंड इन द एंड शी हैज टू जस्ट शर्क ऑफ एंड वॉक ऑफ एज इफ बहुत भाव खा रही है. तो दे सेड अभी ऑडियंस में से किसको उठाएंगे बिकॉज उनको तो स्क्रिप्ट पता नहीं है. तो लकी व्हाई डोंट यू सिट इन द ऑडियंस बिकॉज यू नो एवरीथिंग व्हाट इज हैपनिंग, द ड्रेस, द कोरियोग्राफी, द ये, द वो. So they said, when Bachchan sir bulayenge, aap please aaiye on stage and you do this act and you go. So I was really, really shy. I said, I don't know. Phir bhi kar lete hain. So masti masti mein I came on the stage and I did the whole act with Bachchan sir and I went off. And it was a very nice moment because we all laughed in the end and we said, lucky, dekho, abhi aapka stage debut to ho hi gaya hai. Now you have to take it forward. And then of course,
I took up theatre in 2005-2006 under Nadra Babbar, and I started acting. So I'm a stage actor. I do a lot of English musicals and Hindi musicals. I've done Sound of Music. And Sydney Young launched me as the lead in City of Dreams. So I've done City of Dreams. These are all stage musicals that I have done. So I am an actor at the end of the day. Thank you. You were there in Charles and Yes. किस तरह से कभी बात हुई आती है और कैसे लोग जुड़े और किस तरह से थोड़ा बहुत उसके बारे में जी. सो फिल्म स्टार्ट हुई, हमारे को राइटर है विशाल जी, तो मैं उनको जानता था. तो उन्होंने मुझे नितिन जी से मिलवाया था. देन उस वक्त कभी ये फिल्म का मैगजीन के दिमाग में नहीं था. तब सडनली आफ्टर दैट मैं भी दिल्ली वापस चला गया था, क्योंकि मैं मुंबई शिफ्ट हुआ था. And I used to do a Nukkad Natak with Arvind Gaurji out there. So I was in theatre as well. So then suddenly a phone comes that there is a film, come and just audition. I said, I'm Mumbai, I'll go. So I gave it. So I went and went. Then suddenly one day, now I'm meeting. So luckily, they then gave me those auditions. I mean, I passed one level. I remember that in the office, there was a pole that said, go to the pole. मेरे पोल डांस है क्या है? तो क्या नहीं एक्शन है मेरे पोल में. वो जो ये होता है ना कि सारे भाग रहे थे एंट्रेंस है वो करने से, तो मेरा ठीक है. तो उस टाइम पे मैं जिमनाजियम वगैरह भी सब सीख ही रहा था, तो थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी है, तो मैंने कर दिया. लकीली हो भी गया. तो तब मुझे ये फिल्म का शुरुआत हुई वहाँ से. Simplicity, you know, there was depth in the music and depth in the story as well. But nowadays, you think, I mean, all kind of films which are made artificial, there's no depth in the music or story, or you know, there is no depth. I agree with you. I agree, Mike. There is no depth in any music. Only the music which is of that era, and yes, if you reprise it, you do it well, it's fantastic. But any of the music that I hear, that's again my opinion. I don't even listen to it because मेरे को समझ में भी नहीं आता कि आदमी lyrics क्या बोल रहा है, ऐसी भाषा कैसे बात करता है. But that's my opinion. I don't say that everybody should look out कि ऐसी opinion होनी चाहिए. But there is absolutely no depth. उन दिनों में जब गाने होते थे, you would as an actor, you used to feel कि वो गाने में है क्या. और फिर जब दर्शाया जाता था, people used to really feel go with that emotion. यहाँ तो कुछ कट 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 ऐसा बन जाता है, कुछ भी बन जाता है, that you don't even have the time to realize के what are the emotions that बोल क्या रहे. So I honestly don't like the kind of music that is there. There are very very few songs that I would say yes, I would like to hear it again. Sir, even the characters are very complex. The leading characters that you even want to talk about, there is no simplicity character. I mean, people can't connect with the character as such. Sir, जैसे life है, जैसे life है, वैसे ही चल रहा है सब लोगों का. There are more complications and there is more layers to characters. So I think there are a lot of directors that are able to bring that out in the stories today. But when you have too much on the plate, और आप उस चीज को सही तरीके से दर्शा नहीं सकते, या आप उसको कम्युनिकेट नहीं कर सकते, तो डेफिनेटली जो स्क्रिप्ट्स आप एट फॉल्ट. बट आई डू मैं इतना भी जानता हूँ कि देर आर लॉट ऑफ डायरेक्टर्स जो आजकल जो काम कर रहे हैं, आई एम फाइंडिंग इट, मेरे लिए दिस इज मोर एक्साइटिंग कि आज मैं ऐसी टाइप की फिल्मों में मैं काम करने लगा हूँ. बिकॉज एक ग्रोथ होती है ना वहाँ से, नाइनटीज वगैरह, बिकॉज वी कैन रिक्रिएट दैट काइंड ऑफ सिनेमा और दैट काइंड ऑफ स्टोरीज एंड थिंग्स लाइक दैट. सो नाउ वी ट्राई टू डू दिस काइंड ऑफ कॉम्प्लिकेटेड कैरेक्टर्स, एंड दैट्स द वे आई वांट टू ट्राई एंड डेवलप माय सेल्फ, माय स्किल्स.
पहले तो मैं ये म्यूजिक पे ये कहना चाहूंगी, इज दिस वर्किंग? इट्स नॉट ऑन. योर क्वेश्चन अबाउट म्यूजिक, सिंस आई एम वेरी क्लोजली एसोसिएटेड विद म्यूजिक, आई रन अ कंपनी कॉल्ड लकीज म्यूजिक क्लब. आई प्रमोट फ्रेश टैलेंट, न्यू टैलेंट इन द म्यूजिक वर्ल्ड. ऑल्सो वी डू शोज विद ऑलरेडी एग्जिस्टिंग टैलेंट एंड द वेटरन्स इन द म्यूजिक इंडस्ट्री. तो टू योर क्वेश्चन आई वुड लाइक टू से कि ऐसा नहीं है कि आजकल की मूवीज में सारी म्यूजिक खराब है या लिरिक्स खराब है. लाइक माय फेवरेट एल्बम इज कबीर सिंह. आई लव द एल्बम, आई लव ऑल द सॉन्ग्स इन कबीर सिंह. आई लव द म्यूजिक, आई लव द लिरिक्स एंड द फील जो ये महसूस कराता है हमें ये म्यूजिक ऑफ कबीर सिंह. सो देर आर मूवीज, लेकिन म्यूजिक डायरेक्टर्स एंड लिरिसिस्ट हैव टू बी रियली केयरफुल के वो दे कीप दिस काइंड ऑफ मीनिंग इन देयर सॉन्ग्स. वो जो फनी फनी टपोरी जैसे गाने होते हैं वो नहीं जमते हैं. ऑफकोर्स हमें वी लाइक मीनिंगफुल म्यूजिक एंड मेलोडियस म्यूजिक विच वी डू हैव नाउडेज, बट आई डोंट नो, डिपेंड्स ऑन द ऑडियंस. आई डोंट नो, कुछ कोई कुछ पसंद करता है, कोई कुछ पसंद करता है. सब तो टिकटॉक पे जो स्टार बनते लोग. हाँ, so I think meaningful music can exist, depends on the demand. अगर demand होगा तो supply होगा, you know. So if we make these kind of albums hit, जो टपोरी जैसे गाने हैं, तो फिर आपको वो पैसे गाने मिलेंगे. और अगर ये album top of the charts करेंगे जो melodious meaningful songs है, तो फिर ये आपको मिलेगा, you know, from the industry. It depends what the trend is, and I think we should keep the trend up of melodious music. Now मेरे तरफ से last question है, मेरे तरफ से जो फिल्म में हमने देखा, you know, you are taking dragons. पिछले दिनों you know लेकर इंडस्ट्री में काफी थोड़ा माहौल खराब हुआ था. जब इस तरह का चीजें चल रही थी, ये तो जितने भी कैरेक्टर्स हैं, चाहे हम लोग उसको फिल्मों में दर्शाते हैं या एनीवेयर, ये तो कैरेक्टर्स रियल हैं. दिस काइंड ऑफ कैरेक्टर्स आर देयर एवरीवेयर एंड वेट फॉरएवर. एंड ये जाने वाला नहीं है. कोई कुछ भी कह दे, वो कहीं ना कहीं अपने तरफ से कोई ना कोई रास्ता निकाल देते हैं. तो एज अ एक्टर मेरा काम है टू प्ले दिस काइंड ऑफ कैरेक्टर्स, और दे विल बी प्लेइंग दिस काइंड ऑफ कैरेक्टर्स विद मी. ये कहानी वैसे है, किसी पंडित जी या किसी का भी वो कहानी हम लोग नहीं कर सकते अभी. पीपल नीड दैट काइंड ऑफ एंटरटेनमेंट एंड मोर देन इनफ दे गो बियॉन्ड वो ड्रग्स या आर्म्स या प्रोस्टिट्यूशन पे. They go into those kind of characters के वो किस वजह से उन हालातों में वो लोग वहाँ पे पकड़े जाते हैं या जो कुछ भी होता है, and then we bring those characters and the stories out. तो we don't, मैं ऐसा नहीं कहता हूँ that I want to play a drug guy or I want to feel. मैं देखता हूँ कि ये type के characters जो आते हैं उनकी क्या वजह होती है, उनकी मानसिकता क्या होती है, ये सब चीजें करने के लिए. And that is only going to be done for me to in this kind of a platform. Filmon ho, web series ho, jo kuch bhi ho, log karte hain. So I just want to play those kind of characters. Ab, yes, kuch logon ko achha nahi lagega, kuch logon ko theek lagega. That everybody is going to have that kind of an opinion, and they should also. They should also. But I would rather say ki ek baari people get to know more about this film, then they will judge actually what the story is and what the kahani is, the story is trying to tell. Also, yeah. What is the opinion about your first Gustav, who has gone through a lot in life? She's a great girl, yeah. She had an accident, she came out of it, and she's doing a lot of social service and a lot of things. I think she's absolutely great. लोग कुछ भी कहते हैं उनके बारे में, बिकॉज
opinion on what is supposed to be beauty or not, but I honestly think that Anu has done great work and continuously the kind of path jo usne li hui hai wo bahut hi khoobsurat path hai and I will always wish her all the very best jab wo sab kaam karna chahti hai. If you don't want to do this, that is your call. कोई बड़ी बात नहीं होती फिल्मों में अगर कोई काम नहीं करता है तो इतनी बड़ी बात उस चीज़ को बनाना आई थिंक दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग इट्स योर चॉइस काम करना है या नहीं करना है तो जो बात वो ले रही है आई थिंक वेरी गुड मैं उसके साथ कुछ शोज करता हूँ आई हैव गॉन एंड डन इवेंट्स विद हर इवन इन लंदन एंड बर्लिन एंड थिंग्स लाइक दैट शी इज वेरी गुड एंड इवन इन कपिल शर्मा So I think she's very good there, yeah. There's no problem. Today Bengali films are doing a lot of good work. Would you like to be a part of it? Hindi films mein to kaam mil raha hai, Bengali ki baat kar rahe ho. Aayega to karenge, of course. But I'm thoda sa busy ho gaya hoon main. Kuch log aa rahe hain kaam karne ke liye, to kare yahan se kar le. But yes, karenge. Okay. All right. Yeah.